हेलो गाइस, नमस्कार। मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं फिर से एक नए वीडियो में। तो फाइनली आ चुका है रेडमी का नोट 13 प्रो 5G, जो कि इस साल का सबसे अच्छा डिवाइस माना जाता है। 2024 में 4 जनवरी को रिलीज़ होने वाला है ये डिवाइस। तो काफ़ी अच्छा डिवाइस है। रेडमी का एक ही ख़राब चीज़ है दोस्त, काफ़ी ज़्यादा हीटिंग प्रोड्यूस करता है, लेकिन इसमें स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। कैमरा सेटअप हुआ सेटअप दिया गया है और इस पर कोई लैगिंग इशू देखने को नहीं मिलेगा। डिस्प्ले पे एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा बेटर देन बटन परफॉर्मेंस आपको दिलाएगा। तो मेरे हिसाब से अगर इस डिवाइस को लेना है तो बिल्कुल ले सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।